भाई सर भाई है ना तो भाई मुझसे जावा चल भाई अप्रैल में देखो न्यूजीलैंड के पीछे टोचन डाल के इंडो फार्म को लेके जाएंगे। और भाई कल वाली वीडियो में जो है अपने स्वराज को यहाँ पे लेके आएंगे और स्टार्ट कर देंगे खोलना। तो दिन तो अपना यहाँ पे आ चुका है। देखते हैं भाई से लगा के, अगर लग जाएगा तो बढ़िया बात है, लेकिन आया भाई सब भाई अब इसमें पानी भी डाल देंगे और भाई कूलेंट